हाथी की सवारी करने के लिए, शाही सवारी करने के लिए हमें ऑफिशियली श्रीलंका गवर्नमेंट ने इन्वाइट किया हुआ है। जी बिल्कुल, कल एक ऐसा दिन है जब हम यहाँ पे रेस्ट डे होगा और थोड़ा कैंडी में एंजॉय भी करेंगे। अल्लाह करेगा जब पाकिस्तान जीतेगा तो इंशाल्लाह जब भंगड़े डालते हुए हम लोग बाहर आएंगे और जश्न का समय होगा। अगर पाकिस्तान से मुझे दे देंगे पाकिस्तान इंशाल्लाह, कल अल्लाह पाकिस्तान को नवाजा तो कल हम लोग हाथी की सवारी करने के लिए, शाही सवारी करने के लिए हमें ऑफिशियली श्रीलंका गवर्नमेंट ने इन्वाइट किया हुआ है। जी बिल्कुल, कल एक ऐसा दिन है जब हम यहाँ पे रेस्ट डे होगा और थोड़ा कैंडी में एंजॉय भी करेंगे। और यहाँ पे हम जो है वो थोड़ा सा चचा मैं पीछे होता हूँ, मैं भी आपके कल हम इंजॉय भी करेंगे और कल चचा हाथी की सवारी जीत करें। मैं साहब बोल रहा हूँ, खुदा ने कहा कुछ अगर और हुए तो मैं हाथी को देखूंगा, हाथ तो हाथी को लगाऊंगा, लेकिन हाथी के ऊपर हो जाएगा वो बिल्कुल। देखिए हमने चीज करना है जाके कल इस समय तकरीबन 12-14 लोग मेरे टिकटॉक में देख रहे हैं, मेरे फेसबुक से देख रहे हैं, आप लोग आप फेसबुक यूट्यूब दोनों का। अच्छा ठीक है, टाइम ऑफ कराची जी, टाइम्स ऑफ कराची के ऊपर आज जो दिन है ना, मैं बार बार ये चीज़ें बार अपने दिल को कह रहा हूँ कि हमारे पास हारने के लिए कुछ भी नहीं है। ऐसे बिल्कुल ऐसे ही, इसलिए पाकिस्तान को आज अपनी जिंदगी का अच्छा बेस्ट देना होगा। बिल्कुल ऐसे पाकिस्तान टीम अगर आज अच्छा खेलती है तो पाकिस्तान टीम सुपर 4 जो फाइनल 4 है उसको जगह बना लेगी। अगर नहीं खेलती तो फिर पाकिस्तान की सिचुएशन बहुत ज़्यादा मुश्किल में आ जाएगी, क्योंकि आप बाकी टीमों के मैचेस आपके हाथ में गई है, फिर आप उम्मीद करोगे वो हारे वो जीते ऐसे में। तो इस तरह से क्रिकेट के अंदर बहुत हर दफा नहीं होता कि आपका सेम लाइक जिस तरह इंडियन इसम कैलकुलेटर पकड़ के वाले ये साहब किताब में पढ़े हुए हैं। जी देखिए हम बड़े सादा से बंदे हैं, हम बड़े आम से बंदे हैं, हमें कैलकुलेटर हिसाब किताबों में ना डालो। आज बाबर आप क्यों नहीं खेलते? अगर आप खेल सकते हो, आप 3 साल है नंबर 1 की पोजीशन कर रहे हो, आप खेल सकते हो यार, आप बेस्ट हो हमारे।